Am I audible to all? Hello, am I audible to all? Okay, so I think you can view my screen here. Okay, my screen is visible here, present. Okay, so let's start with our topic. If there is an issue regarding the screen, you can unmute your mic and then tell me. Okay. So first, now you can see the syllabus. Or okay, I will try to. PowerPoint presentation. Okay, why is it showing this one? Don't know. It always showing this. I want to show this one. Okay, now you can see here the syllabus, SCI. So in unit 2, okay, we have last topic, model-based design case studies. Okay, we have already learned about unit 1, okay, then unit 3 and unit 2, okay, last topic is model-based design case studies. So I will open now I will open the one slide with this one. Okay, now it's visible to you, I think. Sorry, it's different. Okay, I will close it. Stop. Then here you can see. Okay, which one is this? Okay, now, okay, the screen is visible to you. So case study on model-based design first, okay, first part of this model design, model-based design case study. So already we have discussed about different types of models in used in SCI. Then we discussed four models, KLM, CMN, GOMS, Fitts law and Heek-Hyman laws. Okay, now we have today we have objective. I will enlarge it. Okay, now we have some objectives about the case study on model-based design, and the example is virtual keyboard. Okay, to understand the idea easily. So before going into the design, let's understand about virtual keyboard. So already we know about the physical keyboards, and there are it is called as input device. Okay, we can input character using the physical keyboard. Okay, and physical keyboards are ubiquitous and familiar, and sometimes it is not available or feasible. Okay, in I think you can see on ATM machines. Okay, and you can see on railway stations where you
try to get the local platform ticket or local tickets. Okay, now we have virtual keyboards. Okay, so why we use this virtual keyboard, and what is the reason behind to develop this virtual keyboard is now we will discuss. So suppose we want to input character in a mobile device. Okay, for this if we use physical keyboard, so it is not good. Okay, we have to attach all the time with mobiles, and the system's bulky, and it reduces the mobility. Okay, and there is no small keyboard for mobile phones or some tablets. Okay, so sometimes users may not have the requisite motor control to operate physical keyboards, like some physically handicapped persons. Okay, they cannot use. Okay, if they have some difficulty to operate the physical keyboard. Okay, so virtual keyboard in such scenario are useful. Okay, and virtual keyboard is an on-screen representation of the physical keyboard. It is a simulated you can say simulated screen of your physical keyboard. Okay, and you can press those buttons using touch screen. Okay, so there is no physical keyboard and there is no physical button, so you have to press using the touch screen for virtual keyboard, or using mouse. Okay, sometimes mouse is useful to use that virtual keyboard, like in online banking. Okay, you have been provided the virtual keyboard to operate or to manage your account. Okay, so virtual keyboard design challenge is important here, because we are studying the model based design case studies. So okay, now 24 students. Okay, so here is the example related to iPad. Okay, iPad has a QWERTY layout for key virtual keyboard. Okay, and they are key arrangement according to QWERTY layout. Okay, and it is good for two hand typing, and suitable for two hand typing. Okay, and virtual key is used with single hand typing, also for small devices like mobile phones and other devices. Okay, so already you know about QWERTY keypad, or if you don't know about the QWERTY keypad, then key layouts, then you can go and search on Google. Okay, and mostly some older mobiles use this QWERTY layouts. Okay, where the physical buttons are also available, and you can change your in your mobile also using some apps, or if Android phones provided that QWERTY layouts for virtual keyboard. Okay, so virtual keyboard design challenge, QWERTY layout is good for two hand typing, and some alternative efficient layouts are also available. Okay, but QWERTY layout is efficient. Okay, in the context of keyboards in general and virtual keyboard, and is measured in terms of character entry speeds. So we will see all these, how QWERTY layouts is developed and designed to operate smart devices. Okay, so what we want here is that a virtual keyboard layout for single hand typing that allow the user to input characters with high speed and accuracy. Okay, and mathematically for n character keyboard, we have to determine the best among n factorial possible key arrangements. Okay, so we have to get all the keys in a format so user can press with its knowledge. Okay, where is the A, B, C, and D, and A to Z keys. Okay, where is the numerical keys? So that's depends upon the design. Okay, so mathematically it should be efficient, and as well as user's experience, it is used easily used.
okay, and high speed and accuracy, with high speed and accuracy. So most typical problem on virtual keyboard is search problem. Okay, how to search the proper key, identify the proper key to press that key using virtual keyboard. So we want to search for a solution in a search space of size n factorial. Okay, so we there are n characters, n keys. Okay, there is limited keys, but you have to identify when to press the specific key. Okay, so here you can note that a huge size of the search space. For example, if n is equal to 26 letter of English alphabet, if you want to type something using this 26 alphabet and plus 10 numerals, okay, 36, then search space size is total is 36, okay, which is the largest one. So 10 numerals is equal to 36 and n is equal to 26 letters of English alphabet, so search space becomes 36. Okay, it is a mathematical calculation. Okay, so we will see also this. And what we can do is we can apply the standard design life cycle. Okay, software development life cycle, if you already know there about that software development life cycle, so we can apply here the standard design, you can say development or design life cycle. Okay, so typically if we use the term life cycle for software, then it becomes software development life cycle, and here we are designing some virtual keyboard format, so it's called as standard design life cycle. So there is some drawbacks. Okay, so we cannot check all the alternatives in the search space, okay, because we have to continuously searching in a search space, and that's make it's difficult because it takes long time. Okay, or here you can see that will in fact takes millions of years, okay, according to the search space, okay, to check all the alternatives. And if the designer is experienced, he can choose a small subset form of search space based on intuitions. Okay, so if a designer is expert, he can choose a small set of alternatives, or you can say average set of alternatives, when all the users can use that way of searching for pressing the key. So it can be used for design this virtual keyboard using that small subset of search space. Okay, but it is not useful for all users. And again, we can use that the alternative in the subset can be put through the standard design lifecycle for a comparison. Okay, we can get two sets, and then we can compute the details. Okay, then identify the search space. Then we have to compare these both details using this model-based approach. Okay, so here is empirical comparison skills require great time and efforts. It's also a time consuming and very hard work. Okay, and alternatively we can use model based approach to compare alternative. So we have three ways to design. Okay, first here some alternatives, single alternative, you can say multiple alternatives for single search space. Then we can make small subsets for search space. Okay, then another is here comparison, empirical comparisons for this subsets of search space. And next one is here, you can see here model based approach to compare alternatives. Okay, so already we know about GOMS analysis. Okay, abhi sabko clear hai yahan tak kuch? Neetu ma'am ki class kyon chal rahi hai bhai? 11 baje ki to apni hi class hai, ऑलरेडी शेड्यूल्ड है, जो नहीं आ रहे उनके लिए मैं कुछ नहीं कर सकता. ओके, क्लियर है? अटेंडेंस होने की लगेगी जो यहाँ पे अवेलेबल रहेंगे, और उसके लिए मैंने फॉर्म भी प्रिपेयर कर रखा है, तो मैं दूंगा अभी. ओके, इफ एनी इश्यू ऑलरेडी वी हैव डिस्कस. ठीक है, हमें क्या करना है, देर आर थ्री एंड मोर टेक्निक्स, बट वी हैव टू गो फॉर मॉडल बेस्ड, बिकॉज की वो उसमें कन्फ्यूजन है, सर्च स्पेस लार्ज है
और कंटिन्यूसली वी कैन नॉट सर्च दैट सर्च स्पेस. ओके, और सर्च स्पेस क्या होता है, एक यू कैन से इमेजिन इमेजिन दैट कि एक यू कैन से एन एरिया. ओके, एरिया वेयर यू हैव टू फाइंड आउट ऑल द कीज और कीवर्ड्स, ओके, लेटर्स और कैरेक्टर्स, ओके, एंड न्यूमेरिक न्यूमेरिक बटन्स और यू कैन से न्यूमेरिक वैल्यूज. बट इट्स मेक्स टू आइडेंटिफाई दोज न्यूमेरिक वैल्यूज ड्यूरिंग वी आर टाइपिंग सम वर्ड्स और कैरेक्टर्स यूजिंग वर्चुअल कीबोर्ड. सो इट्स मेक डिफिकल्ट. ओके, सो अगेन बैक टू आवर स्लाइड. सो देयर इज ए गोम्स एनालिसिस फॉर मॉडल बेस्ड डिजाइन अप्रोच. सो वी कैन कंपेयर द डिजाइन इन द सबसेट्स यूजिंग गोम्स एनालिसिस. ओके, एंड इट इज कॉल्ड एज सी टी ए. ओके, वी विल लर्न अबाउट सी टी ए इन कमिंग यूनिट्स. ओके, कॉग्निटिव टास्क एनालिसिस. And in order to do so, we need first need to identify one or a set of representative tasks. Okay, we have to identify is one or a set of representative tasks to make this GOMS analysis using CTA. Okay, cognitive task analysis. Okay, so in GOMS analysis, what is a task here? A task is to input a series of characters with the virtual keyboard. Simply, this is the goal. Okay, class, and we should have a representative task also here. So that means the string of characters that we choose should represent the language characteristics. Again, I repeat, the string of characters that we choose. Okay, string of characters that we choose should represent the language characteristics. So the choice of string of characters depends on this language characteristics. Okay, what type of language you are using to type that virtual keyboard? Mostly it is English. Okay, so there is English characters and keywords and numbers there. Okay, and sometimes some other keywords also keyboards also available, virtual keyboards, like for Hindi and other languages and for foreign languages. Okay, so GOMS analysis, there is some questions like how to characterize a language. Okay, how to characterize a language. So again, we have to give a system about the language details. Okay, so there are many ways. One simple approach is to consider unigram character distribution. To identify the characterization of language, there is an approach is called unigram character distribution, in which refers to the frequency of occurrence of characters in any arbitrary sample of language or text. Okay, it's like a set of characters. Okay, frequently occurring characters that make some meaningful text. Okay, so this is called a unigram character distribution. Okay, we will see more about this. Okay, so GOMS analysis. So there is a ways for characterizing the language. So another way is bigram distribution, in which refers to the frequency of occurrence of character pairs, okay, and bigram in any arbitrary samples. Okay, so there are the set of pairs of characters which are frequently occurring in the text and is another popular way to characterize a language. So it makes a set of character pairs to identify the frequently occurring characters in a simple text. Okay, or you can say it's bigram in any arbitrary sample. Okay, so there are two ways. Okay, first, again I repeat this, first is unigram character distribution for a set of characters which are frequently occurring in a text, and another is bigram distribution where character pairs. Okay, here is a single set and here is the character pairs. Okay, so sometimes you can see then some characters are always repeated in some words like a e. Okay, making meaningful words. Okay, so this makes bigram distribution. Okay, and then using GOMS analysis, to perform this GOMS analysis, we need to have character strings. Okay, having language characteristics, okay, using unigram distribution
of characters in the string match of that language, or by using by graph by graph distribution. Okay, so here we use unigram distribution of characters. Okay, and how to determine such strings is important. So we have to get some you can say rough language model. Okay, rough language model. So that's make a language corpus for the purpose to determine the strings, character strings, using unigram distribution of characters. Okay, so language corpus is a rough, or you can say a simply a simple set of language, or you can say text, for identify the character strings in GOMS analysis. Okay, so what is corpus? Corpus refers to a collection of text sampled for different categories. तो मैंने ऑलरेडी कहा कि जैसे कि एक रफ है, रफ मॉडल है, ओके, वेयर ऑल द टेक्स्ट सैंपल्ड आर कलेक्टेड हियर, ओके, अकॉर्डिंग टू जेनरेज एंड लाइक स्टोरीज, प्रोज, पोएम्स, टेक्निकल आर्टिकल्स, न्यूज़पेपर रिपोर्ट्स, मेल्स. तो ऑलरेडी वी हैव सम कॉर्पस ऑफ ए लैंग्वेज. ओके, एक सेट होगा हमारे पास कि जहाँ हम उस लैंग्वेज की कैरेक्टर्स को या वर्ड्स को आइडेंटिफाई कर रहे हैं. देन वी हैव सम डिटेल्स अबाउट देयर जेनरेज, ओके, and their types of characters may, or more, you can say words, okay, or unka different formats honge, to wo corpus of language, corpus represent the language. Okay, jo corpus hoga wo kya represent karega, as a language, by capturing its idiosyncrasies through proper sampling. Okay, तो ये एक मेथड है टू आइडेंटिफाई द कॉर्पस ऑफ ए लैंग्वेज, जिसमें कि हम क्या कर रहे हैं, प्रॉपर सैम्पलिंग के थ्रू, यूजिंग दिस स्टोरीज, प्रोज, पोएम्स, टेक्निकल आर्टिकल्स, न्यूज़पेपर रिपोर्ट्स, मेल्स. अब ये चीज़ें तो इंग्लिश में हमारे मोस्टली हो रही है, ठीक है, कि जो भी आर्टिकल्स अवेलेबल होते हैं उनके थ्रू आइडेंटिफाई कर रहे हो आप वर्ड्स को, कैरेक्टर्स को. देन यू इफ यू डोंट नो मीनिंग, देन यू गो टू डिक्शनरीज, then identify the words, and then you are making some essays. Again, Hindi में और other language में भी same इसी तरह होगा कि एक corpus होगा तभी वो बन पाएगा. और आप अगर जो use कर रहे हो, जैसे Google में use कर रहे हैं ना हम अभी Google Translate, तो वहाँ पे भी user feedback के through, जो user feedback देता है कि what is the meaning of that word in Hindi, ठीक है, एक English आपने कुछ type किया है उसका, जैसे games ही किया है, ठीक है, तो games के लिए अलग अलग आपके हिंदी में meaning रहेंगे, ठीक है, आपके खेल हो गया एक तो सिंपल, ठीक है, या फिर कोई और जो वर्ड होगा खेल, या गुजराती में या जो अदर भी है उस लैंग्वेज में भी क्या उसका मीनिंग अलग होगा गेम्स का, ठीक है, और डिपेंड भी करेगा कि कौन सी गेम्स है, ठीक है. और गेम्स में आपका जैसे सिंपल अगर आप स्विमिंग कर रहे हैं तो आप उस हिंदी में उसको ऐसे गेम्स काउंट नहीं करके उसको क्या बोल रहे, तैराकी, ओके, बट इट इज द पार्ट ऑफ गेम. तो सिंपली गेम के मीनिंग भी चेंज हो जाएंगे अकॉर्डिंग टू the requirement of the use of that word. Okay, so corpus mein kya rahega, corpus development is not trivial. Okay, requires great care to be truly representative. Ek set proper hona chahiye, theek hai, sample proper hona chahiye, then it's easy to develop corpus. And again already developed corpus available hai already. So for English there is a British National Corpus, okay, BNC, you can search on Google for BNC for English, ठीक है. तो ऑलरेडी इन्होंने किया हुआ है, मैं यहाँ पे शो नहीं करूँगा, यू कैन गो एंड चेक फॉर इंग्लिश, बिकॉज ये थोड़ा लंबा हो जाएगा, ठीक है, वी हैव टू कम्प्लीट दिस टूडे, ठीक है. तो वी कैन यूज मेक यूज ऑफ दिस BNC एज कॉर्पस फॉर अवर GOMS एनालिसिस, ठीक है. सो नाउ कॉर्पस बेस्ड अप्रोच, ठीक है, हमने स्टार्ट कहाँ से किया था, वर्चुअल कीबोर्ड से. देन हमने आइडेंटिफाई किया मेथड्स को अप्लाई करने के लिए, और देर आर फोर और थ्री मेथड्स. देन अगेन हमने क्या किया, उसको डिस्ट्रीब्यूशन में गए, डिस्ट्रीब्यूशन में आपका कैरेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन था, देन आपका बायोग्राफ डिस्ट्रीब्यूशन था, ठीक है, यूनिफॉर्म कैरेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन एंड बायोग्राफ डिस्ट्रीब्यूशन. अगेन वी हैव टू आइडेंटिफाई अबाउट कॉर्पस, यानी एक स्टेप्स है फॉलो हो रही है, क्या स्टेप्स फॉलो हो रही है टू डिजाइन वर्चुअल कीबोर्ड, ठीक है. तो अभी हम इस स्टेप्स पे पहुंचे जहाँ पे कॉर्पस को आइडेंटिफाई किया है एज ए BNC फॉर इंग्लिश, और हिंदी के लिए अलग हो सकता है, अदर लैंग्वेज के लिए अलग हो सकता है कॉर्पस, ठीक है.
सो हाउ डू यूज ए कॉर्पस टू एक्सट्रैक्ट रिप्रेजेंटेटिव टेक्स्ट। ठीक है, तो पहले आपके पास कॉर्पस होना चाहिए पर्टिकुलर लैंग्वेज से रिलेटेड फॉर विच यू आर डेवलपिंग वर्चुअल कीबोर्ड। ठीक है, देन एक्सट्रैक्ट ए रिप्रेजेंटेटिव टेक्स्ट थ्रू सम स्टेटिस्टिकल मीनिंग। अगेन ये क्या होगा, एक्सट्रैक्ट ए रिप्रेजेंटेटिव टेक्स्ट थ्रू सम स्टेटिस्टिकल मीन्स। ओके, जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल है क्रॉस एंट्रोपी बेस सिमिलरिटी मीजर्स। तो अगेन हम क्या कर रहे हैं, रिप्रेजेंटेटिव जो टैक्स है ठीक है, और स्टेटिस्टिकल मीन्स के अकॉर्डिंग है, यानी अगेन मैथमेटिक्स पार्ट आ गया यहाँ पे, क्रॉस एंट्रोपी बेस्ड सिमिलरिटी मीजर्स, यानी जो टैक्स हैं जो या यू कैन से वर्ड्स हैं ठीक है, कैरेक्टर जो वर्ड्स की मीनिंग क्या है सेम है, तो उनको भी हमें आइडेंटिफाई करना है। ओके, वी हैव टू आइडेंटिफाई दोज वर्ड्स विच आर बेस्ड ऑन क्रॉस एंट्रोपी ओके सिमिलरिटी मीजर्स। ओके, सिमिलरिटी उनका जैसे नंबर ऑफ कैरेक्टर्स भी हो गए ठीक है, वर्ड्स हैं जैसे वर्ड्स हैं सिंपल, बट नंबर ऑफ कैरेक्टर्स जस्ट लाइक यार एग्जाम्पल टी ई एक्स टी टेक्स्ट है, तो यहाँ पे क्या है एस ओ एम ई, यानी फोर कैरेक्टर्स, तो सम वर्ड्स हैव न्यूमेरिकल यू कैन से न्यूमेरिकल वैल्यूज लाइक नंबर ऑफ कैरेक्टर्स। ओके, तो वहाँ पे फोर हो सकते हैं, फाइव हो सकते हैं, सिक्स हो सकते हैं, तो एक वो मीनिंगफुल कॉर्पस बनेगा ठीक है, मीनिंगफुल कॉर्पस बनेगा और वो वर्ड्स को आइडेंटिफाई करना होगा। तो यूजिंग दैट मीनिंगफुल स्टेटिस्टिकल मीन्स रिप्रेजेंटेटिव फॉर टेक्स्ट इज यूज टू डेवलप वर्चुअल कीबोर्ड फॉर क्वार्टी की पैड। ओके, तो यहाँ पे क्रॉस एंट्रोपी बेस्ड सिमिलरिटी मीजर है, तो अगेन मैथमेटिक्स आ गया आपका। तो लेट्स अज्यूम दैट एक्स बी ए रैंडम वेरिएबल विच कैन टेक एनी कैरेक्टर एज इट्स वैल्यू ठीक है, एंड फर्दर लेट पी बी द प्रोबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन ऑफ एक्स। ओके, मैं सिंपल थियरी वे में बता रहा हूँ, ज़्यादा मैथमेटिकल में नहीं जाऊँगा ठीक है, जो हमने लिखा है और हमको यूज अंडरस्टैंड करना है। ओके, यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस मेथड और डिजाइन केस स्टडीज ठीक है, कि सिंपली हमें मैथमेटिक्स में हम नहीं जाएंगे, हम कोई यहाँ पे एग्जाम्पल नहीं करेंगे, जैसे हमने मैंने लास्ट में असाइनमेंट दिया ना उस तरह नहीं जाएंगे, सिंपली हमको मेथड आइडेंटिफाई करना है कि किस तरह से हम वो डिजाइन करते हैं इन एस सी आई। ओके, तो लेट पी बी द प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन ऑफ एक्स ठीक है, तो अगर कोई जैसे वर्ड्स है कैरेक्टर हैं, तो उसके लिए आइडेंटिफाई करने के लिए वी हैव टेकन ए रेंडम वेरिएबल और देन वी हैव टेकन फॉर प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ दैट एक्स ठीक है। तो यहाँ पे प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन में क्या है आपका, पी एक्स आई इजिकल टू पी एक्स इजिकल टू एक्स आई। नाउ वी कैन आइडेंटिफाई हाउ मेनी टाइम्स द वर्ड्स इज रिपीटेड, हाउ मेनी टाइम्स द कैरेक्टर इज रिपीटेड, हाउ मेनी टाइम्स द नंबर ऑफ कैरेक्टर्स आर रिपीटेड, तो ये यहाँ पे हम चेक कर सकते हैं यूजिंग दैट कॉर्पस ठीक है। एंड वी कैन कैलकुलेट द एंट्रोपी। ओके, एंट्रोपी मीन्स यू कैन से इट्स मीनिंगफुल और यू कैन से थ्रूपुट टाइप। तो वी कैन कैलकुलेट द एंट्रोपी ए स्टेटिस्टिकल मीजर ऑफ प्रोबिलिटी पी इन द फॉलोइंग वे। तो हियर इज द एच पी फॉर एंट्रोपी इक्वल टू माइनस समेशन ऑफ पी एक्स आई लॉग टू पी एक्स आई ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको एक्सप्लेन नहीं करूँगा बिकॉज ऑलरेडी वी नो दैट पी एक्स आई इज हियर। ओके, ये हमारे पास है। ओके, प्रोबेबिलिटी ऑफ दैट पी एक्स आई अगेन लॉग टू ऑफ प्रोबेबिलिटी ऑफ पी एक्स आई ठीक है, दैट मेक्स अवर एंट्रोपी। ओके, तो ये फॉर्मूला सिंपली याद रखना है, बाकी इसमें मैथमेटिक्स में अभी जाने की जरूरत नहीं है। ओके, देन क्रॉस एंट्रोपी बेस्ड सिमिलरिटी मेजर ठीक है, क्या होगा इसमें, नाउ सपोज देर आर टू डिस्ट्रीब्यूशन, तो पी एंड एम। ओके, वी हैव टू डिस्ट्रीब्यूशन पी एंड एम, तो वी कैन कैलकुलेट अनदर स्टेटिस्टिकल मेजर्स कॉल्ड क्रॉस एंट्रोपी। ओके, नाउ वी हैव एंट्रोपी, देन वी हैव टू डिस्ट्रीब्यूशन पी एंड एम, एंड अगेन वी कैन कैलकुलेट हियर क्रॉस एंट्रोपी। सो ऑलरेडी वी नो द फॉर्मूला अबाउट। ओके, तो यूजिंग दिस टू डिस्ट्रीब्यूशन वी गेट हियर क्रॉस एंट्रोपी इज इक्वल टू एच पी कॉमा एम इज इक्वल टू माइनस समेशन पी एक्स आई एंड लॉग टू एन एम एक्स आई। ओके, तो एक्स कैन आई कैन बी हियर एन। ओके, आई इज इक्वल टू एन, सो वन टू एन हियर। ओके, तो यू विल गेट द क्रॉस एंट्रोपी फॉर टू डिस्ट्रीब्यूशन। ओके, नाउ अगेन क्रॉस एंट्रोपी बेस्ड सिमिलरिटी मीजर्स। ओके, नाउ वी हैव टू फाइंड द सिमिलरिटी मीजर्स यूजिंग दिस क्रॉस एंट्रोपी। तो नाउ वी हैव यू कैन सी हियर एच पी कॉमा एम। ओके, क्रॉस एंट्रोपी एंड देयर इज ए ओनली सिंपल एंट्रोपी, सो क्लोजर
द एच पी एम इज टू एच पी, तो जितना क्लोजर होगा आपका एच पी एम टू एच पी द बेटर अप्रोक्सीमेशन एम ऑफ पी। ठीक है, देर आर टू डिस्ट्रीब्यूशन एम एंड पी, तो यहाँ पे हमारे पास कंडीशन क्या होनी चाहिए, क्लोजर एच पी एम इज टू एच पी, तो जितना होगा बेटर, तो वो बेटर अप्रोक्सीमेशन फॉर एम इज ऑफ पी, तो एम इज सिमिलर टू पी, यानी दो हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन है और वो सिमिलर कब होंगे, जब वी हैव सम क्रॉस एंट्रोपी एच पी एम इज नियर टू एच पी, क्लोजर टू एच पी, एंड वी कैन यूज दिस आइडिया टू एक्सट्रैक्ट रिप्रेजेंटेटिव टेक्स फ्रॉम ए कॉर्पस। तो जो हमारा ये जो मैथमेटिकल पार्ट था वो उसका आइडिया जो यहाँ पे यूज होगा वो क्या होगा, टू एक्सट्रैक्ट रिप्रेजेंटेटिव टेक्स फ्रॉम ए कॉर्पस। तो सिमिलरिटी यानी जो भी वर्ड्स हैं उनकी सिमिलरिटीज हैं, ठीक है, अकॉर्डिंग टू जो भी उसमें आप क्या कर रहे हो कैरेक्टर्स हैं, ठीक है, जनरे हैं, स्टोरीज के अकॉर्डिंग, पोएम के अकॉर्डिंग, बट उसमें जो कैरेक्टर्स हैं या जो वर्ड्स हैं उनका जो सेट है, मीनिंगफुल सेट है या सिमिलरिटीज हैं, उसको आइडेंटिफाई करने के लिए वी आर यूजिंग दिस क्रॉस एंट्रोपी एंड एंट्रोपी। ओके, तो यहाँ पे अगेन लेट पी डिनोट द यूनिग्राम प्रोबेबिलिटी। अब मैं उस जो अर्लियर है थोड़ा सा उसको ध्यान रखना हमें, और एक एग्जांपल है यहाँ पे, और यहाँ पे ये जो हमारा गोम्स है ये थोड़ा फेल हो जाएगा, वो भी हम देखेंगे हाउ गोम्स विल बी विल फेल हियर टू डेवलप द वर्चुअल कीबोर्ड। ओके, तो पहले हम देख लेते हैं यहाँ पे कि लेट पी डिनोट द यूनिग्राम प्रोबेबिलिटी। ओके ठीक है, 51 हो गए। ठीक है, सो लेट पी द यूनिग्राम प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द लैंग्वेज। ठीक है, P को हमेशा ध्यान रखना, इट्स डिनोट्स द यूनिग्राम प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लैंग्वेज एंड दिस कैन बी डिटरमाइंड फ्रॉम द कॉर्पस। ठीक है, ये क्या होगा, डिटरमाइंड फ्रॉम द कॉर्पस एंड सिंपली कैलकुलेट द कैरेक्टर फ्रिक्वेंसीज इन द कॉर्पस। तो जो भी वर्ड्स आ रहे हैं या जो भी सेंटेंस आ रहे हैं, ठीक है, तो उसमें जो फ्रिक्वेंसी रिपीटेशन है, कैलकुलेट कैरेक्टर फ्रिक्वेंसीज इन द कॉर्पस, ठीक है, वो इसमें आइडेंटिफाई होगी। एंड सिंस द कॉर्पस इज अज्यूम्ड टू रिप्रेजेंट द लैंग्वेज, ठीक है, जैसे बीएनसी है फॉर ब्रिटिश जो है लैंग्वेज, इंग्लिश लैंग्वेज के लिए, सो रिप्रेजेंट द लैंग्वेज एंड द कैरेक्टर फ्रिक्वेंसीज ऑब्टेन फ्रॉम द कॉर्पस कैन बी टेकन एज रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द लैंग्वेज। ठीक है, वो लैंग्वेज कॉर्पस जो है लैंग्वेज को रिप्रेजेंट कर रहा है, ओके, अकॉर्डिंग टू द कॉर्पस, ओके, और अगेन द कैरेक्टर फ्रिक्वेंसी जो ऑब्टेन हो रही है फ्रॉम दैट कॉर्पस इज आल्सो रिलेटेड टू द लैंग्वेज, सो इट इज टेकन एज रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द लैंग्वेज। ठीक है, तो इंग्लिश के लिए बीएनसी है, तो उसका जो रिप्रेजेंटेशन है वो यहाँ पे इंग्लिश के लिए यूज में होगा। नाउ वी हैव टू कैलकुलेट दिस एच पी अकॉर्डिंग टू दिस कॉर्पस एंड रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द लैंग्वेज। ठीक है, तो प्रोबेबिलिटी वाला जो हमारा फॉर्मूला था एच पी का फॉर एंट्रोपी वो कैलकुलेट होगा। ओके, देन टेक द रेंडम सैंपल ऑफ टेक्स्ट। अब कॉर्पस में से हमें क्या करना है, रेंडम सैंपल ऑफ टेक्स्ट लेना है, कुछ भी हो सकता है, स्टोरी से भी हो सकता है, पोएम से भी हो सकता है, सिंपल टेक्स्ट हो सकता है, ऑनलाइन कोई है मटेरियल उससे भी हो सकता है। ओके, देन डिटरमाइन द यूनिग्राम कैरेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन। ठीक है, अब हमें क्या करना है, डिटरमाइन द यूनिग्राम कैरेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सैंपल टेक्स्ट। जो हमने सैंपल टेक्स्ट लिया है, सेट लिया है फ्रॉम द कॉर्पस, उससे हमें अगेन क्या करना है, यूनिग्राम कैरेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन फॉर सैंपल टेक्स्ट विच इज एम। ठीक है, तो एक तो हमारे पास पी था और नाउ वी हैव एम। ठीक है, तो अगेन वी विल कैलकुलेट एच पी कॉमा एम। ओके, देन वी विल गेट द रिजल्ट विच इज विच शुड बी, ओके, विच शुड बी एच पी एम इज क्लोजेस्ट टू एच पी। ठीक है, तो सैंपल टेक्स्ट फॉर विच एच पी कॉमा एम इज क्लोजेस्ट टू एच पी विल बी अवर रिप्रेजेंटेटिव टेक्स्ट। अगर ये नहीं होता है, वो डिस्टेंस ज़्यादा हो जाता है, देन इट्स विल नॉट मेक सम यूजफुल यू कैन से सिमिलरिटी बिटवीन टैक्स और कैरेक्टर्स। ओके, तो वो वहाँ पे फेल हो जाएगा। तो ये क्लोजेस्ट होना चाहिए, यानी कि जो हमने सेट लिया था वो नियर टू दो एंट्रोपी हमने आइडेंटिफाई की है फॉर यूनिग्राम कैरेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन फॉर ऑल सैम्पल स्पेस में जो भी थे, तो उसके क्लोजेस्ट होना चाहिए ये एच पी कॉमा एम। ओके, to represent the text. Okay, now already told that there is some problem related to your GOMS analysis. So problem with GOMS analysis based CTA, here you can see what is the problem. Text is usually large. Okay,
टैक्स क्या होता है, लार्ज होता है, इंग्लिश में भी आपका लार्ज होता है मोस्टली, ठीक है। देन उसका जो वे ऑफ राइटिंग है वो डिफरेंट होता है नॉर्मल जो लैंग्वेज होती है उससे, ठीक है। सो टिपिकली ग्रेटर देन 100 कैरेक्टर्स टू मेक इट रीजनेबली रिप्रेजेंटेटिव, मीन्स एक मीनिंगफुल वर्ड, एक मीनिंगफुल सेंटेंस के लिए आपको क्या होना चाहिए, 100 कैरेक्टर्स मोस्टली, मोस्टली वहाँ पे 100। सो विच मेक्स इट्स टेडियस टू कंस्ट्रक्ट गोम्स मॉडल, यानी अगर वो ज़्यादा हो रहा है तो वी कैन नॉट आइडेंटिफाई और एनालिसिस अबाउट दैट लैंग्वेज, ओके। तो हमारी जो पूरी मेहनत थी पूरी आगे जो पहले गई वो सब क्या हो जाएगी, फेल हो जाएगी। तो गोम्स एनालिसिस जो अर्लियर जो सिस्टम थे उसमें कीबोर्ड डिफरेंट थे, ठीक है, सिंपल ईजी कीबोर्ड थे अकॉर्डिंग टू गोम्स। ऑलरेडी हमने देखा वो जो मैंने असाइनमेंट में भी दिया था तो आपको आइडेंटिफाई होगा, और मोस्टली सब लोगों ने थोड़ा थोड़ा गलत किया है। कुछ लोगों ने मुझे मेल किया है, मैंने एक्चुअली फॉर्म नहीं बनाया था, लेकिन कुछ लोगों ने मेल किया है वो KLM मॉडल वाला, तो उसमें कुछ ना कुछ उन्होंने रॉन्ग किया है, ठीक है, और वो भी हम देखेंगे। पर पहले हमको ये देखना है कि ये जो वर्चुअल कीबोर्ड का जो केस है, केस स्टडी, इससे आपको आइडिया आ जाएगा कि आपने वहाँ पे क्या रॉन्ग किया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो मेन प्रॉब्लम क्या है, टेक्स्ट इज यूजुअली लार्ज ग्रेटर देन 100 कैरेक्टर्स, ओके, और 100 से ज़्यादा भी हो सकते हैं, और बहुत कम सेट है जो कि लेस देन 100 है, ठीक है। सो वी नीड सम अदर अप्रोच, यानी ऑलरेडी हमारे पास बहुत सारे अप्रोच थे, उसमें से हमने गोम्स एनालिसिस लिया था, अब ये भी हमारा क्या हो रहा है, फेल हो रहा है। तो विच इज नॉट टास्क बेस्ड, यानी हमारा जो टास्क जो हमने गोल आइडेंटिफाई किया था टू आइडेंटिफाई द कैरेक्टर्स, ओके, इन यू कैन से सम टेक्स्ट, ओके, और वर्ड्स, तो वो हमारा यहाँ पे, क्योंकि हमको एक की क्वार्टी कीपैड या वर्चुअल कीबोर्ड बनाना है टू एड्रेस द डिजाइन चैलेंज, ठीक है। So task-based approach are typically tedious and sometimes infeasible to perform using GOMS, okay, CTA. And so we will go for another models approach, okay. So which is based on the Fitts law and Heek-Hyman's law. So again, हमारा repeat हो रहा है, और आपको ये Fitts law अगर पता हो तो मैंने यहाँ discuss भी किया था, और वो related to किससे था, हमारा एक sampling जो theorem का जो law था या base जो क्या यू कैन से फॉर्मूला था उसके रिलेटेड है, तो अगेन हम वो उसको देखेंगे, क्लियर है, ठीक है। तो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो रहा है बट ये इजी हो जाएगा अभी थोड़ा, जैसे ही हम फिट्स लॉ और वो देखेंगे तो, ठीक है। तो आई विल ओपन दैट फिट्स लॉ, ओके। ये आपको ये जो मैंने से जो बताया अभी जो स्लाइड है वो आपको NPTEL की स्लाइड पर वहाँ मिल जाएगी। तो देर आर टू SCI मटेरियल रिसोर्स, ठीक है, वहाँ पे दो तरह के लेक्चर है, एक है IIT गुवाहाटी का है और आई थिंक एक दूसरा है IIT मद्रास का है, ठीक है। तो उसमें से जो गुवाहाटी वाला है आई थिंक वो है जो ये वाला, ठीक है, मैं ओपन कर देता हूँ तो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और उसमें एक में ओनली वीडियोस हैं और वो टॉपिक्स भी डिफरेंट है जो हमारे सिलेबस को मैच नहीं करते, ठीक है। ये गुवाहाटी वाला है, यू कैन सी हियर, सबको दिख रहा है ना, ठीक है, स्लाइड सबको दिख रही है ना, रिकॉर्डिंग और ये प्रेजेंटेशन, ठीक है, ठीक है। तो ये क्या है, IIT गुवाहाटी का है रिसोर्स, जिसमें कि आपको ये पूरा सिलेबस आपको कवर हो रहा है, ठीक है, मोस्टली, ठीक है। सो ऑलरेडी वी लर्न अबाउट द चैलेंजेस फेस्ड बाय वर्चुअल कीबोर्ड डिजाइनर्स, ठीक है। तो हमारे पास बहुत सारे अप्रोच थे, उसमें से हमने गोम्स लिया, देन गोम्स में हमने कॉर्पस आइडेंटिफाई किया, अगेन कॉर्पस में से हमने उसको कैलकुलेट किया प्रोबेबिलिटीज, देन एंट्रोपी, क्रॉस एंट्रोपी, ठीक है, वो सब कुछ किया, उसके बावजूद भी हम आके कहाँ जा रहे हैं, बिकॉज कि हमारा जो टैक्स है उसमें नंबर ऑफ कैरेक्टर्स क्या हो रहे हैं, ग्रेटर देन 100, ठीक है। तो वहाँ पे वो उसको लार्ज जो भी सेट है उसको वो कर नहीं पा रहा है, ठीक है, गोम्स CTA एनालिसिस। तो अब हमारे पास क्या है, अनदर अप्रोच होना चाहिए, ठीक है। तो ऑलरेडी वी नो अबाउट फिट्स लॉ, ओके, Heek-Hyman भी हम देख लेंगे कैसे हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। सो द ऑब्जेक्टिव ऑफ द डिजाइन इज टू डिटरमाइन एन इफिशियंट लेआउट, तो मेन टारगेट क्या है, जो हमारा जो रिस्ट्रिक्शंस भी था कि यूजफुल होना चाहिए, एक तो यूजर फ्रेंडली होना चाहिए, ठीक है, देन कोई अगर क्या कहते हैं हैंडीकैप्ड है तो उसमें भी उसके यूजफुल होना चाहिए, ठीक है, यानी इजी टू अंडरस्टैंड एंड इजी टू यूज, तो एफिशिएंट लेआउट होना चाहिए, एंड द चैलेंज इज टू आइडेंटिफाई द लेआउट फ्रॉम ए लार्ज डिजाइन स्पेस। तो अगेन वहाँ हमने क्या कर रहे थे, सेट बना रहे थे, यानी स्मॉल सेट्स में कर रहे थे, कॉर्पस में कर रहे थे, और डिजाइन स्पेस तो क्या है, लार्ज है, तो अगेन चैलेंज इज टू आइडेंटिफाई द लेआउट फ्रॉम ए लार्ज डिजाइन स्पेस। नाउ वी नीड सम मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स,
ठीक है, तो फिट्स लॉ में जो मैथमेटिकल कंसेप्ट यूज हो रहे हैं वो हमें यहाँ पे यूज करने हैं। तो ऑलरेडी वी सॉ सम डिफिकल्टीज टू फॉलो अकॉर्डिंग टू स्टैंडर्ड डिजाइन लाइफ साइकिल, कि भाई कहाँ कहाँ पे हमारे को दिक्कत आ रही है, ठीक है, टू डिजाइन द एफिशिएंट की वर्चुअल कीबोर्ड लेआउट। ओके, तो ये वर्चुअल कीबोर्ड डिजाइनर, और यू कैन से यूएक्स एंड यूआई डिजाइनर, यूजर इंटरफेस वाले, तो उनको ये सब चीजें करनी होती है, सारा मैनेज करना पड़ता है, गोल आइडेंटिफाई करना पड़ता है। ओके, सो ऑलरेडी वी एक्सप्लोर्ड द गोम्स रिलेटेड डिजाइन एंड इट्स प्रॉब्लम, ठीक है, देन वी हैव टू एड्रेस द इश्यू विद डिफरेंट अप्रोच। ओके, सो हियर इज द पावर ऑफ मॉडल बेस्ड डिजाइन अप्रोच। ओके, हियर इज द पावर ऑफ मॉडल बेस्ड डिजाइन अप्रोच। सो ई सॉ द प्रॉब्लम विथ गोम्स इन वर्चुअल डिजाइन हियर। तो प्रॉब्लम अराइज ड्यू टू टास्क बेस्ड एनालिसिस, ठीक है, टास्क बेस्ड है बिकॉज की वी हैव टू आइडेंटिफाई द कैरेक्टर्स, वी हैव टू आइडेंटिफाई द नंबर्स, वी हैव टू आइडेंटिफाई द पोजिशन ऑफ द कैरेक्टर्स, वी हैव टू आइडेंटिफाई द सिक्वेंस ऑफ द कैरेक्टर्स, ठीक है, और कीबोर्ड्स में क्या है, अलग अलग सेट होते हैं, ए कहीं पे है, बी कहीं पे है, एन कहीं पे है, डब्ल्यू कहीं पे है, तो ये थोड़ा क्या है, टास्क बेस्ड हो गया और टेडियस हो गया, तो डिफिकल्ट भी हो गया। ओके, सो आइडेंटिफाइंग एनालिसिस टास्क इज टेडियस इफ नॉट डिफिकल्ट एंड समटाइम्स नॉट फिजिबल, तो फिजिबल भी नहीं है, अभी इसको यूज करना है कहीं पे वर्क, जैसे हम अगर मान लो कि आपके पास वर्चुअल कीबोर्ड होता एटीएम पे, या आपका ऑनलाइन कहीं पे आप प्लेटफॉर्म पे टिकट बुक कर रहे हैं, तो मोस्टली जो नॉर्मल यूजर होता है वो क्या कंफ्यूज हो जाता है, ठीक है, कि उसको कीबोर्ड, यानी जो नॉर्मल जो जिनको पता ही नहीं कंप्यूटर के बारे में, तो वो कीबोर्ड को क्या करेंगे, उसमें सर्च करते रहेंगे, ठीक है, तो वो डिफिकल्ट। फिर अगेन हम जब केएलएम की बात करेंगे ना, तो वो टाइम काउंट करेगा, ठीक है, तो वो लॉन्ग हो जाएगा उस केस में, तो हम एक प्रॉपर एक मॉडल चाहिए वर्चुअल कीबोर्ड का, ठीक है, तो नेक्स्ट 10 मिनट्स में हम इसको जल्दी से करेंगे। देयर आर एल्गोरिथम्स आल्सो फॉर दिस डिजाइन, वर्चुअल कीबोर्ड डिजाइन। ओके, और फिट्स एंड ही हाइमन लॉ कैसे होगा यहाँ पे वो भी देखेंगे। सो वी नीड सम अप्रोच दैट इज नॉट टास्क बेस्ड, ठीक है, ऑलरेडी हमारे पास टास्क बेस्ड था, तो अगेन वी हैव टू चेंज दिस विदाउट टास्क बेस्ड। ओके, सो फिट्स लॉ एंड ही हाइमन लॉ कैन बी यूजफुल फॉर पर्पज एज दे डू नॉट रिक्वायर टास्क बेस्ड एनालिसिस, ठीक है, यहाँ पे फिट्स लॉ और ही हाइमन में टास्क बेस्ड एनालिसिस की जरूरत नहीं है। ओके, सो फिट्स डायग्राम डायग्राफ मॉडल, तो देयर इज ए अल्टरनेटिव अप्रोच ऑफ फिट्स डायग्राफ मॉडल इन विच FD मॉडल वाज प्रपोज टू कंप्यूट यूजर परफॉर्मेंस फॉर वी वर्चुअल कीबोर्ड फ्रॉम लेआउट स्पेसिफिकेशन। ओके, तो एक FD मॉडल है, फिट्स डायग्राफ मॉडल है, एंड इट्स प्रपोज टू कंप्यूट यूजर परफॉर्मेंस अकॉर्डिंग टू वर्चुअल कीबोर्ड लेआउट, ठीक है, क्योंकि स्पेसिफिकेशन में क्या है, लेआउट इन टर्म्स ऑफ कीज, ओके, एंड देयर पोजिशंस, जो कि मैंने डिस्कस किया कि नंबर ऑफ जो कैरेक्टर्स हैं वो डिफरेंट डिफरेंट पोजिशंस पे रहेंगे, एंड परफॉर्मेंस इन टेक्स्ट एंट्री रेट, यानी आपकी जो एंट्री, आप जो भी आप मूवमेंट करते हो आपका हैंड, ठीक है, और कीबोर्ड पे आप प्रेस कर रहे हो, ठीक है, और प्रेस करने में जो टाइम लग रहा है, और उसको अंडरस्टैंड, उसकी पोजिशन को आइडेंटिफाई करना है, तो वो परफॉर्मेंस में आएगा। ओके, सो द FD मॉडल हैज़ 3 कंपोनेंट्स। ओके, तो अब हमें वो टाइम आइडेंटिफाई करना है। ओके, जिसमें कि क्या है, फर्स्ट क्या है, वर्ड विजुअल सर्च टाइम, जो यूजर अपनी आई से जब कीबोर्ड पे देख रहा है और आइडेंटिफाई कर रहा है नंबर ऑफ कैरेक्टर, एक कंटिन्यूस प्रैक्टिस हो जाती है टाइप राइटिंग की, तो देयर इज नो इश्यू, बिकॉज कि आपकी उंगलियां अपने आप चलती है, बट फर्स्ट टाइम में अगर भी करेंगे तो आपको एक बार जो भी की पैड, एक जो भी की लेआउट है, उसको एक बार तो अंडरस्टैंड, यानी उसको समझना पड़ेगा कि कौन सी की कहाँ पे। सो फर्स्ट इज विजुअल सर्च टाइम, RT। ओके, तो टाइम टेकन बाय यूजर टू लोकेट ए की ऑन द कीबोर्ड, ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ही हाइमन लॉ यूज हो जाएगा, तो वी हैव ही हाइमन लॉ एज सिमिलर टू फिट्स लॉ, तो यहाँ पे हमारे पास सिंपल, हमने पहले भी देखा था, ठीक है, फिट्स लॉ में भी, सो हियर RT इज इक्वल टू ए प्लस बी लॉग टू एन। ओके, एंड एन इज द टोटल नंबर ऑफ कीज, तो कितनी कीज होती है नॉर्मली क्वाड्रेटिक कीपैड में, आप यू कैन चेक ऑन गूगल। ओके, देन ए बी आर इम्पेरिकली डिटरमाइंड कॉन्स्टेंट्स, तो इम्पेरिकली डिटरमाइंड कॉन्स्टेंट होंगे जो कि ऑलरेडी फिक्स होंगे अकॉर्डिंग टू QWERTY कीपैड। ओके, तो हमें सिर्फ क्या चाहिए, टोटल नंबर ऑफ कीज चाहिए टू गेट द RT। ओके, देन नेक्स्ट इज
मूवमेंट टाइम, टाइम टेकन बाय द यूजर टू मूव हिज हैंड फिंगर टू द टारगेट की। मैंने बताया था जो हम KLM में भी चेक कर रहे थे मूवमेंट, हैंड मूवमेंट का, उसका टाइमिंग का, तो यहाँ पे भी सेम वही चीज़ है, बट यहाँ पे हम फिट्स लॉ के थ्रू करेंगे। तो टाइम इज मॉडल बाय द फिट्स लॉ। तो फिट्स लॉ में अगेन MTIJ इज इक्वल टू A- प्लस B- लॉन्ग टू DIJ डिवाइडेड बाय WJ प्लस 1। तो हियर MTIJ इज द मूवमेंट टाइम फ्रॉम द सोर्स टू द टारगेट, यानी आपका जो हैंड मूवमेंट हो रहा है सोर्स से टारगेट, जो की को प्रेस करना है, ठीक है। देन DIJ इज द डिस्टेंस बिटवीन द सोर्स एंड द टारगेट कीज, तो एक डिस्टेंस भी कैलकुलेट होगा जो हैंड मूवमेंट जा रहा है उसके लिए। देन WJ इज द विड्थ ऑफ द टारगेट की, तो ऑलरेडी हमने ये सब चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं फिट्स लॉ वाले लेक्चर में, ठीक है। सो WJ इज द विड्थ ऑफ द टारगेट की, एंड A- एंड B- आर द एम्पिरिकली डिटरमाइंड कॉन्स्टेंट, जो कि प्रीडिफाइंड होंगे ऑलरेडी पहले से, ठीक है। देन फिट्स डायग्राफ मॉडल में आप नेक्स्ट जो है कंपोनेंट वो क्या है, डायग्राफ प्रोबेबिलिटी। ओके, सो प्रोबेबिलिटी ऑफ अकरेंस ऑफ कैरेक्टर पेयर्स और डायग्राफ, तो जो हमारी अकरेंस होगी रिपीटेटिव कैरेक्टर्स होंगे वर्ड्स के अंदर, तो वो हमें अब चेक करने हैं। सो डायग्राफ प्रोबेबिलिटी, सो विच इज डिटरमाइंड फ्रॉम ए कॉर्पस, जो कॉर्पस हमने डिस्कस किया था तो वो कॉर्पस अब यहाँ पे यूज में होगा। सो देयर इज PIJ, प्रोबेबिलिटी PIJ इज इक्वल टू FIJ, ओके आई थिंक इज डिवाइडेड बाय समेशन ऑफ INJ, ओके फॉर FIJ। सो PIJ इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ अकरेंस ऑफ ith एंड jth की, ओके दो डबल जो की है आपकी I और J, ठीक है, नंबर ऑफ, एंड वेयर इज FIJ इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ द की पेयर्स इन द कॉर्पस, ठीक है। तो कैरेक्टर पेयर्स जो कि कंटिन्यूसली सिमिलरली यूज में होंगे, यानी मोस्टली क्या होता है कि जैसे A के साथ S नहीं आता है मोस्टली, ठीक है, या A के साथ S के साथ D नहीं आता है, यानी इस तरह से की जो बोर्ड है उसमें कीज को डिवाइड किया, डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है कि आप ऐसे सेंटेंस डायरेक्ट नहीं बना सकते, ठीक है। आप डायरेक्ट कोई सेंटेंस, यानी आपको डॉग बनाना है, मान लो डॉग सेंट आपको वर्ड बनाना है, तो डी, ठीक है, कहीं पे है, ओ कहीं पे है और जी कहीं पे, ऐसा नहीं है कि आपको एक सीक्वेंस मिल जाएगा डी ओ जी, ठीक है, तो वहां पे ये काम आएगा आपका डायग्राफ प्रोबेबिलिटी। ओके, सो नेक्स्ट इज द यूजिंग द मूवमेंट टाइम फॉर्मुलेशन बिटवीन ए पेयर ऑफ कीज एंड एवरेज मीन मूवमेंट टाइम फॉर द होल लेआउट इज कंप्यूटेड। तो अगेन पूरा मीन जो होगा, एवरेज जो होगा वो काउंट हो जाएगा यहाँ पे यूजिंग द फॉर्मूला। ओके, हियर यू कैन सी, तो हम इसको ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। सो मीन मूवमेंट टाइम इज यूज अलॉन्ग विद द विजुअल सर्च टाइम टू कंप्यूट यूजर परफॉर्मेंस ऑफ फॉर द लेआउट। ओके, तो अब हमारे को क्या चेक करना है, परफॉर्मेंस। ओके, सो परफॉर्मेंस इज मेजर्ड इन टर्म्स ऑफ कैरेक्टर पर सेकेंड CPS और वर्ड्स पर मिनट WPM। ओके, तो दोनों तरह से चेक कर सकते हैं। एंड परफॉर्मेंस फॉर टू कैटेगरीज ऑफ यूजर्स, एक तो न्यू यूजर के लिए जो कि नोवाइस है, और ऑलरेडी जो एक्सपर्ट है, तो एक्सपर्ट यूजर, यानी कि हमें परफॉर्मेंस दोनों वे में चेक करनी पड़ेगी, फॉर न्यू यूजर एज वेल एज एक्सपर्ट यूजर्स, ठीक है। इसको भी हम थोड़ा फास्ट कर लेंगे, ठीक है। तो नोवाइस यूजर्स परफॉर्मेंस, दे आर एज्यूम टू बी अनफेमिलियर विद द लेआउट, नए होते हैं तो अनफेमिलियर होते हैं, सो हैंस सच यूजर रिक्वायर्स टाइम टू सर्च फॉर द डिजायर्ड की बिफोर सिलेक्टिंग द की। तो CPS के यहाँ पे फॉर्मूला है, ठीक है। सो यू कैन सी हियर द फॉर्मूला, और मैं इसको एक्सप्लेन नहीं करूँगा क्योंकि ऑलरेडी आपको पता है कि न्यू यूजर कैसे करेगा और एक्सपर्ट यूजर कैसे करेगा। बस यहाँ पे इन्होंने CPS आइडेंटिफाई किया है फॉर CPS, तो फर्स्ट टाइम भी अगर आपका एक्सपर्ट यूजर करेगा तो वो भी यहाँ पे ऐड कर दिया, ठीक है। एंड एक फिक्स इनको दे दिया वैल्यू मल्टीप्लाई CPS, ठीक है, तो 60 डिवाइडेड बाय W, ओके एवरेज W, ठीक है। सो वो एवरेज W क्या है, एवरेज नंबर ऑफ कैरेक्टर्स इन ए वर्ड, जो कि वो ऑलरेडी एक्सपर्ट जो यूजर है उसको पता होगा, और अब उसने जो पहले आइडेंटिफाई किया है अकॉर्डिंग टू CPS वो भी इसमें इंक्लूडेड है, ठीक है। तो यहाँ पे एग्जांपल में दिया हुआ, इंग्लिश वर्ड हैव 5 कैरेक्टर्स ऑन एवरेज, ठीक है, कोई भी एक इंग्लिश वर्ड होता है, तो हमने एक 4 वाला देखा था एग्जाम्पल, तो यहाँ पे जो एवरेज होगा वो क्या होगा, 5 कैरेक्टर्स एक वर्ड बनेगा आपका जो भी इंग्लिश में मोस्टली, वो 5 कैरेक्टर्स का होगा ही होगा मिनिमम, ठीक है। सो एक्सपर्ट यूजर के लिए यहाँ पे परफॉर्मेंस अलग है, ठीक है, ये यहाँ आपके नोवाइस यूजर के लिए था, ठीक है, और यहाँ पे एक्सपर्ट यूजर के लिए रहेगा। तो यहाँ पे देखो वहाँ पे क्या क्या था हमारे पास, 1 डिवाइडेड बाय RT प्लस MT, ठीक है, मीन में था, और यहाँ पे ओनली क्या है, अब वो RT छोड़ के यहाँ पे क्या हो रहा है, ओनली मीन, MT मीन, ठीक है। नाउ अगेन सेम देखो यहाँ पे
वही चीज है फॉर डब्ल्यू एवरेज, ठीक है, और यहाँ पे एग्जाम्पल में भी सेम इंग्लिश वर्ड है, फाइव करेक्टर ऑन एवरेज, बोथ केस में आपका सेम रहेगा, ठीक है, बट टाइम क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, वेरी हो जाएगा, ओके. एंड देन नेक्स्ट इज यूजिंग द FD मॉडल. सो इफ यू आर एन एक्सपर्ट डिजाइनर, यू हैव फ्यू डिजाइंस इन माइंड, ठीक है, आप जैसे क्वार्टी की पेड्स हैं या नॉर्मल की बोर्ड्स हैं, तो आपके एक्सपीरियंस, आपकी यूज, आपकी प्रैक्टिस से आप यू कैन आइडेंटिफाई ए डिफरेंट डिजाइन, ठीक है, बन सकती है, बस वो यूज कैसे होगी और यू कैन से पब्लिश कैसे होगी, ठीक है, उसको यूजर कैसे यूज करेगा. तो सेम जैसे ATM मशीन पे जो कीपैड होता है, और कहीं पे ऑनलाइन या टच स्क्रीन पे आप कुछ बुक टिकट बुक कर रहे हैं या कुछ और वर्क कर रहे हैं, ठीक है, और गेमिंग पर्पज से कर रहे हैं, तो उनके कीपैड भी इसी तरह डिजाइन होते हैं, ठीक है. तो वहाँ पे जैसे लैंग्वेज की जरूरत नहीं होती गेमिंग में, तो वहाँ पे बहुत ईजी होते हैं अप डाउन या जो भी है. और अगर वहाँ पे कुछ की आपको कमांड या क्या कहते हैं वर्ड प्रेस करना है, वर्ड बेस्ड गेम होते हैं, तो उस केस में आपको फिर ये वाला इंग्लिश वाला चाहिए, ठीक है. तो कंप्यूट WPM फॉर दोज एंड अगेन कंपेयर, तो अलग अलग सेट्स के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, WPM कंप्यूट करना पड़ेगा, देन उसको कंपेयर करना पड़ेगा, ओके. तो इस तरह से आपका क्या हो जाएगा, ये FD मॉडल बनेगा, ठीक है. नाउ परफॉर्म डिजाइन स्पेस ऑफ एक्सप्लोरेशन, तो ये मैं थोड़ा शॉर्ट में बताऊंगा. सो देयर आर मैनी एल्गोरिथम्स, ओके, फॉर डिजाइन स्पेस एक्सप्लोरेशन. उसमें जैसे डायनेमिक सिमुलेशन है, मेट्रोपोलिशन है, जेनेटिक एल्गोरिथम है, तो वी विल नॉट डिस्कस ऑल दिस एल्गोरिथम, ओके. तो यहाँ पे सिंपल मेट्रोपोलिस एल्गोरिथम की मैं डिटेल दे दूंगा, यू कैन गो ऑन गूगल एंड यू कैन सर्च अबाउट दिस. तो मेट्रोपोलिस में क्या होगा, मोंटे कार्लो मेथड वाइडली यूज टू सर्च फॉर मिनिमम एनर्जी स्टेट ऑफ मॉलिक्यूल्स इन स्टेटिस्टिकल फिजिक्स. तो ये मैथमेटिकल मॉडल है. तो हमारे पास एक प्रॉब्लम जो है हमारी वर्चुअल कीबोर्ड डिजाइन, सो टू मैप अवर प्रॉब्लम वर्चुअल कीबोर्ड डिजाइन टू ए मिनिमम एनर्जी स्टेट फाइंडिंग प्रॉब्लम इन स्टेटिस्टिकल फिजिक्स, ठीक है. तो यहाँ पे मैं इसको थोड़ा फास्ट करूँगा बिकॉज कि हमारे पास 10 मिनट्स हैं. तो वी मैप ए लेआउट टू ए मॉलिक्यूल्स, ठीक है. तो ये आप एक बार देख लेना, मैं इसको या तो नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है. और यहाँ पे एल्गोरिथम के स्टेप्स भी दिए, रैंडम वॉक है, कंप्यूट एनर्जी है, डिसाइड है, तो ये हम नेक्स्ट में देख लेंगे, और उसके बाद हम नेक्स्ट जो भी टॉपिक या यूनिट लेंगे तो वो कर लेंगे, ठीक है. तो आज के लिए इतना ही, बिकॉज कि ये थोड़ा आपको ज़्यादा हो जाएगा, मेट्रोपोलिस को एक्सप्लेन करने में आपको थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, बिकॉज यहाँ पे मैथमेटिकल चीज़ भी है, थोड़ी डिटेल्स भी है अगेन, ठीक है. तो आपको यहाँ तक तो पता चल गया जो हमने फिट्स एंड हीकाइमेन, तो उससे आपको थोड़ा आइडिया आ जाएगा कि किस तरह से हम उसको आइडेंटिफाई करिए फॉर न्यू यूजर एंड फॉर एक्सपर्ट यूजर परफॉर्मेंस, क्लियर है. तो आगे हमारे पास मेट्रोपोलिस है, ठीक है, जो कि हम नेक्स्ट क्लास में देख लेंगे. और यहाँ पे जब ये डिजाइन कर बना लिया, देखो यहाँ पे इन्होंने यूजिंग दिस एल्गोरिथम, मेट्रोपोलिस एल्गोरिथम, यहाँ पे क्या हो गया, डिजाइन हो गया, ठीक है, क्वार्टी कीपैड. तो यहाँ पे देखो JBQUSPS, तो सबकी पोजिशन डिफरेंट है, और जो स्पेस की दी है वो क्या है, बीच में दी है, सेंटर में, ठीक है. मोस्टली जैसे दो हाथ से भी करेंगे तो अगर आपका जो थम से अगर आप यूज करते हो तो आपको स्पेस दबाना है, तो क्वार्टी जो मोबाइल में करते हैं वो मोस्टली थम से ही करते हैं, दो थम्स होते हैं दोनों हाथों से, ठीक है. और नॉर्मल अगर आपका कीबोर्ड है तो उसमें भी हो सकता है. तो ये जो नॉर्मल कीबोर्ड है वो क्वार्टी कीपैड्स नहीं होते हैं, लेकिन स्मॉल कोई डिवाइस है तो वहाँ पे ये लेआउट यूज में हो सकता है, जैसे आपका टैबलेट हो गया या कोई अदर स्मॉल डिवाइस हो गया, ठीक है, तो वहाँ पे ये आपका हो सकता है लेआउट, ठीक है. देन सम वर्चुअल की बोर्ड लेआउट्स विद परफॉर्मेंस, तो यहाँ पे इन्होंने परफॉर्मेंस दी है, तो वो हम नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे डिस्कस. तो क्वालिटी के लिए आपका दिया हुआ है, ठीक है. देन अगेन आपका डिफरेंट है, फिटली के अकॉर्डिंग दिया हुआ है, तो ये डिफरेंट आपका लेआउट आ गया, आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है. देन उसी तरह ओप्टी सेकेंड में भी देखो डिफरेंट लेआउट है यहाँ पे, तो आप वहाँ पे जो भी NPTEL की साइट पे जाके ये डाउनलोड कर सकते हो स्लाइड, और यू कैन सी, ठीक है. अब यहाँ पे और भी है, जैसे एटॉमिक है, ठीक है, इसका भी डिटेल दिया हुआ है एटॉमिक का भी, और ये सिमिलरली उसका क्वार्टी के तरह से ही लग रहा है, बट लेआउट थोड़ा चेंज है इसमें, ठीक है. तो ये चीज़ें आपकी रहेगी फॉर डिजाइनिंग द वर्चुअल कीबोर्ड, ठीक है, क्लियर है सबको, ओके. तो अभी हम ज़्यादा नहीं इसको करेंगे, आपको सिंपली इसको अंडरस्टैंड करना है केस स्टडी, और ये एग्जाम में नहीं आती है, ठीक है. आएगा मोस्टली क्या आ जाएगा, KLM आ जाएगा जो भी, ठीक है. और अगर कुछ पूछते हैं फिट्स और हाइकमैन लॉ के रिगार्डिंग पूछते हैं, ठीक है, आपको तब आपको ये वाला एग्जाम्पल देना है वर्चुअल कीबोर्ड का, ओके.
तब आपको वहाँ पे आप ये फिट्स और ही काइमेन वाला लॉ आप वहाँ पे बता सकते हो इन एग्जाम, और मोस्टली केएलएम और उससे भेज दिए आते हैं, ही काइमेन वाला नहीं आता है, और अगर आता है तो आपको ये केस स्टडी वाला हेल्प करेगा। ओके, दैट्स व्हाई आई हैव डिस्कस दिस केस स्टडीज टॉपिक टुडे। सो अब जो है, पहले तो मैं एक दे देता हूँ आपको, अटेंडेंस फॉर्म दे देता हूँ। ओके, टू डेज अटेंडेंस फॉर्म, जिससे हमारा काम हो जाएगा। कॉपी एंड अटेंडेंस फॉर्म, बिकॉज कि हमारी क्लास कंप्लीट हो जाएगी अभी 12 o'clock पे। ठीक है, ये अटेंडेंस फॉर्म है तो आप फिल कर सकते हो। ये मैं 15-20 मिनट के लिए ओपन रख लूँगा। ठीक है, 11:30 के लिए ओपन रख लूँगा, 11 क्या 12:30 के लिए। ठीक है, 11:55 तो हो ही रहा है, तो 12:30 तक मैं ओपन रख लूँगा, तो आप इसको कर सकते हो, फिल कर सकते हो फॉर अटेंडेंस पर्पज़। ओके, और जो मैंने बताया था, जैसे कुछ बच्चे मुझे जिन्होंने सेंड किया है, ठीक है, तो वो मैं बता देता हूँ, जो केएलएम वाला था। ठीक है, तो उन्होंने प्रॉपर वे में नहीं किया है। ठीक है, प्रॉपर वे में उन्होंने क्या किया, काम नहीं किया है। जैसे मोहित सिंह और उसके अलावा दो तीन और बच्चों ने किया है, तो मैं यहाँ पे देख लेता हूँ। मैंने फॉर्म दिया था क्या आपको, ये असाइनमेंट का फॉर्म दिया था सबको, असाइनमेंट का फॉर्म दिया था क्या सबमिशन के लिए? हेलो, नहीं दिया ना, तो वो मैं दूंगा। तो काफी बच्चों ने मुझे इस वे में दिया हुआ है, तो जैसे ये ओपन होने में टाइम लगेगा, तब तक हम देख लेते हैं दूसरा और देख लेते हैं, क्योंकि आज मैंने मॉर्निंग में ही उनको देखा था, तो आई थिंक कुछ बच्चों ने भेजा तो है, एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे नहीं होगा, दूसरे वाले में, अच्छा यहाँ पे होगा, सॉरी यहाँ पे नहीं, ये वाला, ये वाला। ठीक है, तो आई थिंक कुछ बच्चों ने यहाँ पे भेजा है मेरे को। ठीक है, ये दिख रहा है सबको, ये स्क्रीन में थोड़ा इसको डाउनलोड कर लेते हैं, एक को डाउनलोड कर लेते हैं, ये रैंडम में बता रहा हूँ। ठीक है ना, काफी बच्चों ने भेजा है, लेकिन वो कॉपी पेस्ट भी लग रहा है मेरे को, और सबकी वैल्यू 12.66 आ रही है। ठीक है, अब यहाँ पे क्या रॉन्ग है मैं बता देता हूँ 2-3 मिनट में ही। ठीक है, हमारा वैसे ही क्लास क्लोज हो जाएगी, फिर वो दिक्कत आ जाएगी। ठीक है, तो जाओ भाई। ठीक है, यहाँ पे विजिबल है ना सबको, तो यहाँ पे मैंने जब बताया था केएलएम का एग्जांपल में, मैंने वहाँ पे स्टेप्स भी बताए थे। ठीक है, स्टेप आइडेंटिफाई करने हैं पहले आपने, यहाँ पे जो भी जितने भी लोग सब भेज रहे हैं, या तो कॉपी पेस्ट भेज रहे हैं या जो भी है, तो वो क्या कर रहे हैं, डायरेक्ट जो है उसका जो केएलएम की सिक्वेंस है वो बना के मुझे भेज रहे हैं, अकॉर्डिंग टू द जो कैलकुलेटर था, एमआईटी का जो कैलकुलेटर था उसके अकॉर्डिंग डायरेक्ट वो भेज रहे हैं। मैंने कैलकुलेटर इसलिए बताया था कि आप वहाँ पे वो सिक्वेंस डाल के डायरेक्ट कैलकुलेट कर सकते हो वैल्यूज को, मैंने इसलिए बताया था। बट आपको वो जो स्टेप्स हैं, जब आप स्टेप्स डालोगे ना, ठीक है, उसमें हमने एम यूज नहीं किया था, और मैंने एम पे छोड़ दिया था बिकॉज की कोई रिप्लाई नहीं आया था, तो आपको वो सारे स्टेप्स, 4 स्टेप्स थे, ठीक है, और वो 4 स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे, तब आपका ये बनेगा प्रॉपर वे में सिक्वेंस। और मुझे नहीं लगता ये प्रॉपर सिक्वेंस है, बिकॉज कि आपने क्या डायरेक्ट एक नॉर्मल, जैसे अब जैसे मैंने बताया कि आप गूगल फॉर्म जो ऑनलाइन फिल करते हो, ठीक है, ऑनलाइन फिल कर रहे हो, तो उस केस में क्या होता है कि आप जो कैरेक्टर टाइप कर रहे हो ना, वो क्या है, रिपीटेडली, जैसे अभी हम कर रहे थे ना हीट्स और फिट्स और हीकाइमेन में, कि रिपीटेडली हमारा कैरेक्टर, तो जैसे आपका नाम ही है तो उसमें कितनी बार ए आएगा, और सरनेम भी लिख रहे हो, ठीक है, आप रोल नंबर में आपके नंबर न्यूमरिक वैल्यूज लिख रहे हो, उसमें कैरेक्टर भी है, ठीक है, देन आप उसमें आपके क्या कहते हैं, ईमेल आईडी लिख रहे हो, तो उसमें भी नंबर ऑफ कैरेक्टर्स हैं, तो वो जो आप उसमें ढूंढ रहे हो, सर्च कर रहे हो कीज को, तो वो भी इसमें इंक्लूड होगा। ठीक है, तो आप जब उस टैब्स बनाओगे तब आपका ये प्रॉपर होगा। ठीक है, तो इसको भी हम नेक्स्ट में देख लेंगे। तो यहाँ पे हमारा टाइम भी ओवर हो रहा है, 12 o'clock हो रहे हैं, तो नाउ ये आप फिल कर लेना अटेंडेंस फॉर्म, ठीक है, और इसको हम केएलएम को और डिस्कस करेंगे, और मैं तब दूंगा वो लिंक जब आपको थोड़ा क्लियर हो जाएगा, और मैं गूगल क्लासरूम में भी दे दूंगा। ठीक है, सो क्लास इज ओवर हियर, तो वन बाय वन यू कैन लेफ्ट। ओके,
Class is over. Okay, close is over नहीं, class is over. कुछ wrong type हो गया देखो. तो ये है mistakes जो कि हमें identify करनी है, जो KLM वाले में भी, जैसे मैंने यहाँ पे mistake कर दिया किसमें, ये जो characters में close हो गया, class की जगह क्या हो गया, close हो गया. ठीक है, वन बाय वन लेफ्ट हो जाओ. ठीक है, स्टॉप प्रेजेंटिंग. Yeah.